अरे बेबी। क्या बात है बेबी, आज तो तुम स्मार्ट दिख रहे हो। ओ थैंक यू बेबी। और ये शर्ट भी तुम पे बहुत अच्छी जच रही है। पिछले 6 महीने से ये शर्ट मैं रोज पहन रहा हूँ। लेकिन आज अच्छी जच रही है। बेबी मैं आपके लिए खाना ले आऊं? क्या बात है बेबी, आज तो बड़ा प्यार आ रहा है। सीधे सीधे बताओ बात क्या है। वो ना बेबी, अपनी वॉशिंग मशीन खराब हो गई है, सारे कपड़े गंदे पड़े हुए हैं इसलिए। शक्ति में गलत इस्तेमाल किया गया।